अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज की न्यू वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी कोल्ड कॉफ़ी, जो कि बहुत सिंपल रेसिपी है और बहुत इजीली बन जाती है। तो आप लोग उसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखना ना भूलिएगा, लाजमी एंड तक देखें और इन्जॉय करें। बहुत यमी बनी थी ये कोल्ड कॉफ़ी, और जो कॉफ़ी लवर्स हैं उन्हें बहुत पसंद आने वाली हैं। तो उसके लिए मैंने मिल्क लिया है ऑल पर्स का, कोका पाउडर लिया था मैंने हाफ़ टेबल स्पून, खुश दूध मैंने 1 टेबल स्पून लिया था, कॉफ़ी मैंने 2.5 टेबल स्पून ली थी और शुगर मैंने 4.5 टेबल स्पून ली थी। मैंने 3 ग्लास बनाए थे, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जब आप बनाएं। एक बोल में हमने कॉफ़ी ली है, देन हमने उसके अंदर शुगर ऐड किया है, अब हमने कोको पाउडर ऐड कर दिया और अब हम खुश दूध ऐड कर देंगे और हमने वार्म वाटर यूज़ करना है। और अब हम इसे बहुत अच्छे से विस्क कर लेंगे। जब तक हमारी शुगर डिज़ोल्व नहीं हो जाती, हमने इसे बहुत अच्छे से विस्कर की मदद से विस्क करना है। आप लोग मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत इजी रेसिपी है और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा। अब चलें स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर मिल्क अब डाल रही हूँ मैं ग्राइंडर के अंदर, और वो जो सारा हमने बनाया था कॉफ़ी का और शुगर का मिक्सचर सारा, वो हमने उसमें ऐड कर दिया मिल्क के अंदर और उसे हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है 2 मिनट्स के लिए। अब यहाँ ग्लास की डेकोरेशन कर रही हूँ चॉकलेट सिरप से, और अब हमारा कोल्ड कॉफ़ी हमारी रेडी हो चुकी है। माशाल्लाह बहुत मज़े की बनी थी। आप लोग लाजमी बनाइएगा, लाजमी ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये मेरी रेसिपी। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है।